राम राम सभी को। अभी हल्की बारिश हुई है और मैं अभी पहाड़ियों में, वो पीछे झरना आ रहा है, ऊपर से देख सकते हैं। कल कल की आवाज़ आ रही है कि पानी आ रहा है। ये गांव की पहाड़ियों में बहता झरना। कल अब पानी आ रहा है बारिश के बाद पहाड़ियों की चट्टानों से। ऐसा ही आता है यहाँ बारिश के समय। और ये पानी बहुत मीठा होता है, सब्जियां बनाने के लिए आप काम ले सकते हो। इसमें दाल अच्छी बनती है। आरओ से भी ज़्यादा शुद्ध पानी होता है इन झरनों का। और अभी बारिश पहली बार हुई है तो इस वजह से थोड़ा पानी फिर भी बहुत साफ़ पानी है। आप पीते हैं उससे तो बहुत साफ़ पानी है, लेकिन अभी और शुद्ध हो जाएगा जैसे जैसे बारिश होगी।